नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एक कफ सिरप जो आयुर्वेदिक कफ सिरप है और जिसे झंडू कंपनी बनाती है। यह खांसी की दवा है जिसमें बहुत सारे हर्बल इंग्रेडिएंट्स दिए हुए हैं, जैसे कि तुलसी, हरिद्रा, शुंठी, बनस्पा, लवंगा और मधु। इसमें और भी 16 तरह के आयुर्वेदिक तत्व हैं जो कि खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन दवा है। यह दवा तुरंत राहत देती है और तुरंत खांसी को ठीक करती है। और इसके बाद पैकिंग की बात करें, यह 100 ml की पैकिंग है और इसकी कीमत की बात करें तो 110 रुपये है। यह झंडू कंपनी इसे बनाती है। गले में अगर खराश है, खांसी ज़्यादा हो रहा है और आयुर्वेदिक रूप से आप अगर कोई दवा लेना चाहते हैं तो आप आयुर्वेदिक कफ सिरप झंडू का इसे ले सकते हैं। धन्यवाद।